चौंकिए मत, ये सच्चाई है। और ये एक्सपेरिमेंट में पाया गया कि उल्लू पृथ्वी पे एक ऐसा जीव है जो कि अपने गर्दन को चारों तरफ मूव कर सकता है। और आप इस वीडियो में देख सकते हैं, एक्सपेरिमेंट के दौरान ये वीडियो लिया गया है और देख सकते हैं किस तरह से जो उल्लू अपने गर्दन को चारों तरफ मोड़ रहा है। तो ये सच्चाई है, यानी कि दुनिया में एक ऐसा भी जीव है जो अपने गर्दन को चारों तरफ मूव कर सकता है। इस वीडियो को शेयर करो और सेव करके रख लो।